अस्सलामुअलैकुम। हेलो गाइस, क्या हाल चाल है। मैं आपको अपने बर्ड्स का शौक रहूँगा। ये है ऑपlen और albino का पेड़, और ये है albino रेड आइज और ब्लैक आइज का पेड़। ये ब्यूटीफुल पेड़ है। ये सबसे पहले मैंने ये ख़रीदा था, और इसके अलावा एक पर मेरे पास और भी है। ये एक पेड़ और है क्रिमनो और albino रेड आइज का। क्रिमनो मैंने पार ब्लू से निकाला है। ये स्प्लिट albino है।